राइट लेग शॉर्ट है, लेफ्ट लॉन्ग है। गर्दन घुमाइए एक तरफ, पूरा घूमो, कोई चेंज नहीं है। दूसरी तरफ कोई चेंज नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट तीन बार साउंड आया। आगे पीछे करके देखिए, पीछे चेक, पीछे कीजिए, कोई दिक्कत नहीं कुछ। आगे झुक के देखिए, कोई दिक्कत। स्क्वाट करके देखिए, कोई दिक्कत, ठीक लग रहा है, ठीक है। ट्विस्टिंग करके, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं हो रही है। ये सारी दिक्कतें बहुत बढ़िया।